अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। तो आज और एक बड़ा वाक़ा जो है हरबल में पेश आया कि 15 साल की लड़की ने वहाँ पे सुसाइड किया। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि उनको जन्नतुल फिरदौस अता करें। एंड जो लोग भी ये सुसाइड के बारे में सोचते हैं उनके दिमाग से ये सोच निकालें। और आपसे मैं बोलना चाहता हूँ कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि इतने ज़्यादा सुसाइड केसेस इस कश्मीर में क्यों आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक